हाय फ्रेंड, मेरा यूट्यूब चैनल में सबका स्वागत है। ठीक है दोस्तों, आज हम दिखाएंगे ये जो बॉक्स है इसका स्पीकर चेंज करेंगे। ठीक है, इसका दोनों स्पीकर कट गया। ठीक है, पहले हम इसे अच्छा से खोलेंगे। देखो, पहले हम एक पार्ट को खोल दिया और अब दूसरा बारी है। ठीक है, देखो दोस्तों, हम दूसरा भी खोल दिया। ठीक है दोस्तों, ये खोलना इतना इजी नहीं है, ये बहुत हार्ड है। ठीक है, हम अच्छा से पूरा बॉक्स को खोलेंगे। ठीक है, देखो हम पूरा बॉक्स को खोल दिया। ठीक है दोस्तों, ये दोनों स्पीकर हम चेंज कर देंगे। ठीक है, देखो हम एक स्पीकर को निकाल दिया और नया स्पीकर लगा देंगे। ठीक है, देखो दोस्तों, ये है नया स्पीकर। हम इस स्पीकर को बैठा देंगे। ठीक है, देखो हम ये स्पीकर को लगा दिया। ठीक है, और ये है दूसरा स्पीकर। ये स्पीकर भी हम खोल दिया। ठीक है दोस्तों, ये है नया स्पीकर। हम इस स्पीकर को लगा देंगे। ठीक है, देखो दोस्तों, हम दूसरा स्पीकर लगा दिए। चेक करके देखेंगे। Xiaomi Music Speaker Bluetooth Mode। ठीक है, अब हम इसे अच्छा से फिट करके देंगे। देखो दोस्तों, हम इसे अच्छा से फिट कर दिया। ठीक है, और फिट करने के बाद हम इसको अच्छा से टाइट कर देंगे और बैक को लगा देंगे। ठीक है, देखो ये बैक को हम लगा दिया। आप दूसरा बैक को लगा देंगे। ठीक है, देखो ये है दूसरा बैक। हम इसे भी अच्छा से लगा देंगे। ठीक है, अब हम फिर से चेक करके देखेंगे। Xiaomi Music Speaker Bluetooth Mode।